Your every morning starts with sneezing, cold and runny nose. लेकिन अब नहीं, ट्राई करिए एलर्जी रक्षक कॉम्बो. Take one allergy rakshak tablet twice a day along with ghee and breathe easily all day. इसमें है पावरफुल आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स जो बॉडी की नेचुरल इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं और एलर्जी को जड़ से खत्म करने में मदद करता है बिना किसी साइड इफेक्ट के। ये कोई टेम्पररी फिक्स नहीं बल्कि परमानेंट प्रोटेक्शन। एंड ट्रस्ट मी, मैं अपने हर पेशेंट को एलर्जी के लिए यही रेकमेंड करती हूँ। स्टार्ट योर मॉर्निंग फ्रेश एंड एलर्जी फ्री विद एलर्जी रक्षक। इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के लिए गूगल पे टाइप करें arogyamshop.com।